वेलकम टू तमिलनीड्स चैनल। दोस्तों, आप लोग मथुरा रोड न्यू दिल्ली पे लोकेटेड हुआ नेशनल जूलॉजिकल पार्क के अडल्ट, चाइल्ड, सीनियर सिटीजन का एंट्री रेट्स, पार्क टाइमिंग और भी बहुत सारी जानकारी मैं आप लोगों से शेयर करूंगा। सो बिल्कुल स्किप मत करो, पूरा वीडियो देखिए। दोस्तों, एंट्रेंस फीस अडल्ट का 80 रुपीज है पर पर्सन का रेट है और चाइल्ड का उनको एज के ऊपर डिपेंड होता है। जैसे उनका 0 से 5 एज के अंदर बीच में रहेगा तो उनका फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसके लिए कुछ पे करने का जरूरत नहीं। इन केस 5 से 12 एज के अंदर रहेगा तो 40 रुपीज पर पर्सन का रेट है और सीनियर सिटीजन का 60 एज अबो रहना चाहिए तो 40 रुपीज पर पर्सन का रेट है। तो प्लीज आप एक आईडी प्रूफ कैरी करो, जैसे आधार कार्ड या पैन कार्ड, क्योंकि उन लोग ने एज के हिसाब से कंसिडर करेगा चाइल्ड का और सीनियर सिटीजन का। सो दैट्स वाई प्रूफ के लिए आपको कैरी करना पड़ेगा। दोस्तों, पार्क का टाइमिंग है 9 से 5 o'clock तक है पार्क का टाइमिंग और बुकिंग का क्लोजिंग टाइमिंग है 4:30 तक। और 1 अप्रैल ये साल 2025 में 1 अप्रैल से 15 अक्टूबर तक पार्क का टाइमिंग रहेगा 8:30 to 5:30 और बुकिंग का क्लोजिंग टाइमिंग रहेगा 5 बजे तक। करंटली ये अपडेट नेशनल जोलॉजिकल पार्क का तरफ से ये टाइमिंग दिया है। दोस्तों, पार्क के अंदर सब एनिमल देख सकता है, जैसे एलिफेंट, हिप्पोपोटामस, लेपर्ड्स, टाइगर, बियर्स, उल्फ्स, मंकी, डियर, लेकिन कुछ एनिमल मिसिंग है जैसे जिराफी, ज़ीब्रा। दोस्तों, बाहर के खाना और रेस्टोरेंट के खाना पार्क के अंदर अलाउ नहीं करता है, सो प्लीज फूड कैरी मत करो और प्लास्टिक वाटर बोतल स्ट्रिक्टली अलाउ नहीं करता है। दोस्तों, वीकेंड का जैसे सैटरडे संडे पार्क लिटिल बिट क्राउड रहेगा, सो एटलीस्ट 3 आवर्स होएगा पार्क का पूरा घूम के देखने के लिए। और पार्किंग का फैसिलिटीज भी अवेलेबल है, जैसे चार्जेस है पार्किंग का 33 रुपीज। दोस्तों, पार्क एकदम नीट एंड क्लीन है। सबसे बेस्ट टाइमिंग पार्क विजिट करने का सुबह है। दोस्तों, पार्क के अंदर गाइड का बोर्ड भी अवेलेबल है। दोस्तों, ये नेशनल जूलॉजिकल पार्क एग्जैक्टेड लोकेटेड है मथुरा रोड नियर पुराना किला, प्रगति मैदान, न्यू दिल्ली। दोस्तों, पार्क का सारी डिटेल मैं आपसे शेयर किया हूँ। आपको कुछ डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, एज सुन एज पॉसिबल मैं आपको रिप्लाई करूंगा। सो ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करो, शेयर करो, तमिलनीड्स चैनल को सब्सक्राइब करो।